Hello everyone, welcome back. So in the last lecture we have solved some questions based on trigonometric ratios of complementary angles. Okay, we have seen the three relations. Three complementary relations. Okay, we have related sine theta with cos theta. Okay, sine 90 minus theta is always equal to cos theta, and similarly cos 90 minus theta is sine theta. Okay, tan 90 minus theta cot theta, cot 90 minus theta tan theta, and the last one was second cosec. Sec 90 minus theta is cosec theta, and cosec 90 minus theta is sec theta. Now in today's class, first of all we will have some more questions. Okay, some more questions based on the trigonometric ratios of complementary angles. Okay, and then I will come to the last part. The last part of the trigonometry, that is trigonometric identities. Okay, and that is very crucial part. बहुत important part होने वाला है क्योंकि trigonometric identities से related questions बहुत बनते हैं. Okay, so let us start with some more questions on trigonometric ratios of complementary angles. Okay, चलिए start करते हैं. Let me take question number one. See, the first question is, suppose question of this type is also given in your NCERT. Tan 2a is equal to cot a minus 18 degree. Okay, you are given this relation that tan 2a, 2a is at any angle, is equal to cot a minus 18, and here you have to find the value of it. Our question mein kya given hai? Find a, find the value of a, या measure of angle a, कोई a मतलब a की है, find the value of a, clear? आपको इस a की value निकालनी है, where a is at what? A can be any angle, okay? Any acute angle it can be there. So now, see, let me equate these two. See, because tan 2a is equal to cot a minus 18, and if I want to compare the both sides, I have to make it either 10, okay, या तो मैं इस cot को 10 बना लू या फिर मैं इस 10 को cot बना लू. So as I know that cot 90 minus theta is 10 theta, मुझे पता है कि cot 90 minus theta को मैं 10 theta लिख सकता हूँ. तो अगर मैं इस relation का यहाँ use करूँ, तो देखो यहाँ tan 2a है, क्या मैं इसको cot 90 minus 2a लिख सकता हूँ? क्योंकि theta की जगह यहाँ पर 2a है, तो मैं यहाँ पर इन द प्लेस ऑफ 2a आई एम यूजिंग cot 90 minus 2a, नो प्रॉब्लम. एंड हियर इट्स योर लेफ्ट हैंड साइड, एंड योर राइट हैंड साइड इट विल बी cot a minus 18 degree. क्लियर? नाउ द टू इन दिस टू साइड यू कैन सी दैट ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आर सेम, cot cot. नाउ डोंट नीड टू कट cot फ्रॉम cot. ओके, मैंने आपको पहले बताया इस cot को cot से काटे ना, ये चीज हम डिस्कस कर चुके हैं. अब क्योंकि इन दोनों, ये दोनों ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज इक्वल है, तो गारंटीड ये एंगल्स भी इक्वल रहे होंगे. तो इन द नेक्स्ट स्टेप आई विल बी राइटिंग एज 90 माइनस 2a इज इक्वल टू a माइनस 18, एंड हियर इजीली आई कैन फाइंड द वैल्यू ऑफ a. सो द वैल्यू ऑफ a इज गोना बी, सी व्हेन दिस a कम हियर इट विल बिकम माइनस a, सो माइनस a माइनस 2a, एंड इट्स 90 व्हेन गोज इन द राइट हैंड साइड इट विल बिकम like that. Okay, so the minus 3a is gonna be minus 108, clear? And if I cancel out this minus with this minus, it's 108 upon 3, and after solving I get what, 36 degree. So yes, I can say the measure of a is 36 degree, clear? So it's the first question of the today's class based on trigonometric ratios of complementary angles. Okay. Now see here, this 2a is an acute angle. Okay, because we are only dealing with acute angles, so in this question it is also given that 2a is an acute angle. Okay. अब ये उसको देना इसलिए भी है क्योंकि वो बता रहा है हमको कि आप 10th class में हो, अभी आपके जो 0 से 90 degree तक के ही angle के बीच में हमारे को discuss करना है. तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन. नाउ वी विल सॉल्व सम मोर क्वेश्चंस. ओके, नोट इट डाउन. सी, लेट अस टेक वन मोर क्वेश्चन. ओके, सपोज यू आर गिवन दैट साइन 3a इज इक्वल टू कॉस a माइनस 26 डिग्री.
36, okay, and you have to calculate the value of A, where 3A is an acute angle, okay. Find A, where 3A is an acute angle. This is your question. Now, see, I know sine can be converted into cos by using trigonometric complementary relation. So yes, I can write in the place of sine 3A. What? I can replace this sine 3A with cos 90 minus 3A. No problem. So replace this sine 3A as cos 90 minus 3A. And उसके बाद question में कुछ भी नहीं रह जाता है. उसके बाद केवल normal calculation है, जो कि आप लोग बहुत ही easily कर सकते हैं. See, cos cos because they are the trigonometric ratios are same, because so their angles are also same. So 90 minus 3a is gonna be a minus 26. This a will come here and this 90 will go in the right hand side. So it will become minus a minus 3a. Okay, and this 90 when goes in the right hand side, it will become minus 90 minus 26. So your answer is gonna be minus 4a is equals to minus 116. Okay. And minus minus will get cancelled out. So the value of A is gonna be 116 upon 4. Or you can write the answer. 4 to ja 8 and 4 9 ja 36. So the value of A here in this question is 36 degree. Clear? Okay. So it was your second question. See, these questions are very easy. Okay. These questions comes into 2 marks only. Ye 2 marks mein hi aate hai aise question. Theek hai? अब इनका यूज हम आगे अच्छे क्वेश्चन में भी करेंगे. जो हमने ट्रिग्नोमेट्रिक रिलेशंस पढ़े हैं आपके कॉम्प्लीमेंट्री वाले, इनका बड़े बड़े क्वेश्चन में यूज करने वाले हैं. ठीक है, चलिए. नाउ एक और क्वेश्चन लेते हैं. यहां पर क्वेश्चन है इवेल्युएट. ये भी जो लास्ट लेक्चर है उसी पे उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है. ठीक है, तो लास्ट लेक्चर हमने पढ़ाया था ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, उसी का एक है. और ये अपन अब लास्ट क्वेश्चन लेंगे. एक और वो वाला क्वेश्चन दूंगा मैं ट्रायंगल वाला, उसके बाद फिर हम स्टार्ट करेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज. ठीक है, इस क्वेश्चन को देखिए आप ध्यान से. सी, यू हैव टू इवेलुएट द वैल्यू ऑफ सेक 41 टाइम्स सेक 41 साइन 49 साइन 49 टाइम्स सपोज इट्स कॉस 41 कॉस 41 एंड कॉसेक 49 कॉसेक 49 ओके एंड नाउ इट्स माइनस 2 बाय रूट 3 सपोज इट्स 10 20 10 70 एंड द फाइनल वन इज 10 60. You have to evaluate the value of this expression. Now it's again very very simple, because see, as I can observe 41 and 49, they are complementary. If you add 49 and 41, you will get the sum as 90. Okay, similarly this 41, 49 is 90. Similarly 20, 70, also they are complementary angles. Okay, and this 10, 60, you know the value. You know the value by trigonometric table. So yes, let me change one of them. Okay, in normal sense, एक को change करते हैं. तो sec theta को हम क्या लिख सकते हैं? Sec का relation होता है cosec के साथ. तो हम लिखेंगे see, यहाँ पे लिखता भी आऊंगा क्या use कर रहे हैं हम. Because we know कि sec 41 को हम लिख सकते हैं cosec 90 minus theta. Okay, तो sec को change कर लेते हैं. तो हम लिखेंगे sec theta is equal to cosec 90 minus theta. अगर मैं इस relation को यहाँ use करूँ तो sec 41 की जगह हम लिख सकते हैं cosec cosec 90 minus 41. Okay, now sin 49 let it be the same. Okay, now out of these two change one of them. So cos theta can be changed into sin theta. Okay, so as I know cos theta, the value of cos theta is nothing but sin 90 minus theta. So yes, I will be writing cos 41 as sin 90 minus 41. It's sin 90 minus 41. Okay, and cosec 49 will be the same.
for cosec 49 will be the same, because out of these two I have to change one only. Now it's a minus 2 by root 3, and inside the bracket these two are complementary, change one of them, because I know cot 90 minus theta is tan theta. Okay, cot 90 minus theta is tan theta. Okay, ye sab pad rakha hai humne. So yes, let me change this tan 20 into cot. So it will be cot 90 minus 20. Okay, let tan 70 be the same, and tan 60 I know the value. What is the value of tan 60? The value of tan 60 is root 3. Okay, I know the value of tan 60 is root 3. जो भी मैंने use करा है उसको मैंने right hand side में लिख दिया. Okay, ये हमने trigonometric table में पढ़ा था कि tan 60 की value root 3 होती है. Now उसके बाद normal calculation है, फटाफट करते हैं. 90 minus 41 कितना बनेगा? ये बनेगा 49. तो बन गया cosec 49 into sin 49. Clear? 990 minus 41 again sin 49. It's your cosec 49. Clear? Minus 2 by root 3, and inside the bracket it's a cos 70. 90 minus 20 is cos 70, and it's a tan 70, and root 3 is as it is. Now you can check cosec theta into sin theta is 1, because we know cosec theta is the reciprocal of sin theta. So see, let me write one more step. It's 1 by sin 49 times sin 49. Okay, this sin 49 let it be same. Okay, and it's called this cosec 49 is again 49, 1 upon sin 49. Okay, it's up to you. You can also write it 1 upon cosec 49. Okay, it's up to you. Similar way, minus 2 by root 3. See, this is cos 70 into tan 70. So let me change this cos 70 as 1 upon tan 70. Okay, this tan 70 is same, and this is root 3. So yes, sin 49 cancel, and here also sin 49 cancel. Here tan 70 is cancel. See, 1 into 1, it's 1 only. Okay, it's 1 only. Now 1 minus 2 by root 3, and here inside the bracket what is there? It's root 3. So root 3 is again cancel out. So my expression is solved as 1 minus 2, and the 1 minus 2 is minus 1. So the value of this whole expression is minus 1. Clear? So in this way we have solved one more question based on complementary angles. You can note it down. Okay? See, it's very simple. Achha, suppose yahan par plus sign hota. Suppose so yahan par plus sign hota. To kya change hota question mein? देखो ये प्लस यहाँ भी आता, ये प्लस यहाँ भी आता, ये प्लस यहाँ भी होता, तो ये 1 प्लस 1 2 बनता. ओके, और ये भी रूट 3 से रूट 3 कैंसिल होके 2 माइनस 2 0 आंसर आता उस केस में. ठीक है, तो कैसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कुछ छोटा सा चेंज करके क्वेश्चन में पूछ लिया जाए. बट आप ये ध्यान रखना, जब भी आपको दो ऐसे एंगल्स मिले जिनका सम 90 डिग्री बन रहा हो, तो गारंटेड कहीं ना कहीं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का कॉन्सेप्ट यूज होगा. ओके, नोट इट डाउन. Now one more question, and this kind of question is given in your NCERT also. So we will solve this question, then we will start the trigonometric identities. Okay. So acha, ek aur cheez, in the last lecture, jo mera pichla lecture tha, usme क्वेश्चन नंबर 2 का जो फर्स्ट पार्ट था, जिसमें मैंने वेरीफाई पूछा था कि रिजल्ट वेरीफाई करो. ठीक है, तो मैंने एक क्वेश्चन आपको बनाया था और दो क्वेश्चन उसमें गिवन थे. तो जो उसमें फर्स्ट क्वेश्चन था, वो फर्स्ट क्वेश्चन था कि वेरीफाई दिस साइन ए प्लस बी. ओके, सी जो ट्रू रिलेशन है साइन ए प्लस बी का, वो ट्रू रिलेशन है, ये होता है साइन ए कॉस बी प्लस कॉस ए साइन बी. ओके, नाउ इफ यू पुट एनी वैल्यूज ऑफ ए एंड बी एंड सॉल्व, देन इट विल बी इक्वल टू इच अदर. बट जो मैंने क्वेश्चन आपको लेक्चर में दिया है, इसमें मैंने यहाँ पर कॉस ए कर दिया और यहाँ पर कॉस बी कर दिया, तो उस केस में क्या होगा? जब आप सॉल्व करोगे लेफ्ट साइड राइट हैंड साइड को वैल्यूज पुट करके, तो वो अनइक्वल आएंगी. ओके, जब वो अनइक्वल आएंगी तो आपको लिखना है रिजल्ट नॉट वेरीफाइड. ओके, कई स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज हो रहे थे. ओके, तो आपको ये यूज करना है. ठीक है, दिस इज द एग्जैक्ट रिजल्ट जो कि
इलेवंथ क्लास में दे रखा है। ओके, ये भी ध्यान रखें आप, जो साइन ए प्लस बी होता है, साइन ए प्लस बी, ये कभी भी इसके इक्वल नहीं हो सकता साइन ए प्लस साइन बी। ठीक है, ये चीज गलत है, क्योंकि ये चीज हम आपको फिर वही चीज बताती है कि साइन को ए से मल्टीप्लाई कर दिया, साइन को बी से मल्टीप्लाई कर दिया, जबकि ये चीज गलत है। साइन ए प्लस बी का खुद का एक मतलब है, इसका मतलब दो एंगल्स के सम का ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो ले रहे हो आप, तो ये दोनों चीजें इक्वल बिल्कुल नहीं है, बट हाँ ये दोनों चीजें इक्वल है। अच्छा, अब इसका प्रूफ जो है, इसका प्रूफ वो आपका इलेवंथ क्लास में आता है। ठीक है, तो अगर आप इलेवंथ क्लास में ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज ऑफ कंपाउंड एंगल्स जब पढ़ोगे तब आप इसको देखोगे। ठीक है, तो डोंट गेट कंफ्यूज, वो जो सेकंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है उसमें रिजल्ट नॉट वेरीफाइड होगा। क्लियर, ये है स्टैंडर्ड रिजल्ट जो है। नाउ एक और क्वेश्चन करते हैं हम, एनसीईआरटी में इस तरीके के क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। ठीक है, इस तरीके का क्वेश्चन अपन करते हैं। ठीक, सपोज यू आर गिवन ए बी एंड सी, ए बी एंड सी, इफ ए बी एंड सी आर एंगल्स ऑफ अ ट्रायंगल, इंटीरियर एंगल्स ऑफ अ ट्रायंगल आर एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आर एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल, देन प्रूव दैट, प्रूव दैट या शो दैट, ओके प्रूव दैट, एंड यू हैव टू प्रूव अ रिजल्ट। द रिजल्ट इज सपोज साइन बी प्लस सी बाई टू, ओके इज इक्वल टू कॉस ए बाई टू, आपको ये रिजल्ट प्रूव करना है, प्रूव दिस रिजल्ट। अगर ए बी सी जो है वो एक ट्राइंगल के तीनों एंगल्स है तो उसके लिए रिजल्ट प्रूफ करो, ये क्वेश्चन है। ठीक है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, हमको पता है अगर कोई भी ट्राइंगल है जिसके एंगल्स ए बी सी है तो एक चीज तो कंफर्म है, क्या कंफर्म है कि ए प्लस बी प्लस सी इज ऑलवेज 180 डिग्री, कोई प्रॉब्लम। ठीक है, ए प्लस बी प्लस सी ऑलवेज 180 डिग्री, ना हमको रिजल्ट क्या में क्या चाहिए, बी प्लस सी बाई टू चाहिए। ठीक है, तो यहां से अपन बी प्लस सी बाई टू निकाल लेते हैं। ठीक है, यहां से एक बात बताओ, अच्छा यहां हमने यूज क्या करा है, हमने यहां यूज करी है एंगल सम प्रॉपर्टी, एंगल सम प्रॉपर्टी, तो मैं यहां लिख देता हूं, तो यूज करा है एंगल सम प्रॉपर्टी ऑफ अ ट्राइंगल, एंगल सम प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल। ओके, नाउ ए प्लस बी प्लस सी इज 180 डिग्री, सो हियर b प्लस सी इज गोन बी 180 माइनस ए, बोलो ए को उधर शिफ्ट कर दिया राइट हैंड साइड में। नाउ क्योंकि मुझे b प्लस सी बाई टू करना है तो क्यों ना मैं इस इक्वेशन के दोनों साइड डिवाइड कर दू 2 से। ओके, नाउ डिवाइडिंग डिवाइडिंग बाय 2 इन बोथ साइड्स, अगर मैं दोनों ही साइड्स में 2 से डिवाइड कर दू, सो व्हाट आई विल गेट b प्लस सी बाई टू एंड इट्स गोन बी इक्वल टू 180 माइनस ए एंड टू इन द डिनोमिनेटर, सो इट्स गोना बी बी प्लस सी अपॉन टू। नाउ सी इफ आई सेपरेट दिस टू, सो इट विल बी 180 अपॉन टू माइनस सी अपॉन टू, ओके नाउ दिस वन अपॉन 180 अपॉन टू विल बी 90 माइनस ए बाय टू, सो आई गॉट द वैल्यू ऑफ बी प्लस सी बाय टू एज 90 माइनस ए बाय टू। नाउ स्टूडेंट्स इट इज वेरी सिंपल, बिकॉज इन द प्रूफ आई वॉन्ट साइन, तो You can do one thing, you can take sine of these two angles both the sides. आपको क्या करना है, इन दोनों एंगल्स का जो कि इक्वल है दोनों तरफ आप साइन ले लो। ठीक है ना, ऐसा आप कर सकते हो, अगर दो एंगल्स इक्वल है तो उनके साइन थीटा भी इक्वल होंगे, अगर दो थीटा इक्वल है तो उनके लिए साइन थीटा भी इक्वल होंगे, तो आप वो भी कर सकते हो टेकिंग साइन ऑफ द एंगल्स बोथ द साइड्स। क्या कर रहा हूं मैं, टेकिंग साइन ऑफ एंगल्स इन बोथ साइड्स, इन बोथ साइड्स मतलब मुझे इसके दोनों तरफ साइन साइन लगा देना है। ठीक है, सो इट्स साइन बी प्लस सी अपॉन टू, और जब मैं यहां भी साइन लगाऊंगा तो ये बनेगा साइन 90 माइनस सी बाय टू। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे मैंने साइन, मतलब अगर दो रेशियो इक्वल है तो उनके एंगल्स इक्वल थे, तो अगर दो एंगल्स इक्वल है तो उनके लिए रेशियो इक्वल है। ठीक है, नाउ साइन बी प्लस सी बाय टू तो एज इट इज रहा, और ये मुझे बताने की अब जरूरत नहीं है कि साइन 90 माइनस ए बाई टू को हम कॉस ए बाई टू भी लिख सकते हैं, और यहीं से हमारा रिजल्ट प्रूफ हो गया, जो कि हमको प्रूफ करना था। ठीक है, ये हमको रिजल्ट प्रूफ करना था। सो इन दिस वे वी हैव सॉल्व दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन, बस इसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन, फिर ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी।
देखो क्वेश्चंस की तो कोई लिमिट नहीं है, क्वेश्चंस तो कई तरीके से बन सकते हैं, मेनली जो है वो है कॉन्सेप्ट। एक बार कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो फिर आपके पास इतना एप्टीट्यूड जनरेट हो जाता है कि आप, और प्रैक्टिस ही होता है एप्टीट्यूड टू जनरेट कि आप कोई भी क्वेश्चन, कोई भी नए क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हो। चलिए लेते हैं एक और क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन है कुछ ऐसा। See, you are given that sin theta plus cos theta is root 2 times sin 90 minus theta. ये आपको given है, given, ठीक है, ये चीज आपको given है, and आपको find करनी है value of cot theta, find cot theta. तो एक बार मैं इस question पूरा question लिख देता हूँ, find और थीटा। तो आपको एक्चुअली गिवन क्या है, आपको ये रिजल्ट गिवन है कि साइन थीटा प्लस कॉस थीटा जो है वो इसके इक्वल है, आप कॉट थीटा की वैल्यू बताओ। तो ऐसे क्वेश्चन बड़े सिंपल होते हैं, थोड़ा सा गरम दिमाग लगाए तो कुछ ये नहीं है इस क्वेश्चन में, आपको तो पहले ये दिखना चाहिए। इसको क्या लिख सकते हैं हम, इसको लिख सकते हैं हम कॉस थीटा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, साइन थीटा प्लस कॉस थीटा इज इक्वल टू रूट टू टाइम्स एक्स योर कॉस थीटा बाय, बिकॉज आई नो साइन 90 वाला थीटा इज कॉस थीटा। Now we have to find cot theta ना, तो कुछ ऐसा करें कि ये पूरा एक्सप्रेशन जो है cot theta में चेंज हो जाए, केवल और केवल cot theta रहना चाहिए, ठीक है। तो cot theta बनाने के लिए एक तरीका ये है कि मैं इस पूरी इक्वेशन को डिवाइड कर दूं sin theta से। देखो आप, अगर मैं इस इक्वेशन के दोनों साइड sin theta से डिवाइड करता हूं तो क्या होता है, sin theta upon sin theta बनेगा 1, क्लियर, cos थीटा अपॉन sin थीटा बन जाएगा cot थीटा, और यहां भी क्योंकि राइट हैंड साइड पे मुझे करना पड़ेगा डिवाइड, तो यहां बन जाएगा cot थीटा, तो यहां से भी cot थीटा निकाल सकता हूं, ठीक है। ये एक तरीका है, अगर आप cos थीटा से दोनों साइड डिवाइड करते तो tan थीटा की वैल्यू आ जाती, फिर tan थीटा का हम रेसिप्रोकल कर देते तो cot थीटा आ जाता। तो इट्स अप टू यू, यू कैन चूज एनी वन ऑफ देम, ओके। सो लेट मी डिवाइड द बोथ द साइड्स इन द cos थीटा, डिवाइड बोथ साइड्स by sin theta, okay, by sin theta, so that I can get directly value of cot theta. See, जब मैं sin theta से इस left hand side में divide करूँगा, so what I will be getting, sin theta plus cos theta upon sin theta, and here also I can get root 2 cos theta upon sin theta. मैंने दोनों ही तरफ sin theta से divide कर दिया। अच्छा, जैसे ही मैं इस sin theta को separate करूँगा, अब क्या करूँगा मैं? सेपरेट करूंगा, तो क्या बनने वाला है? अब बनने वाला है साइन थीटा अपॉन साइन थीटा प्लस कॉस थीटा अपॉन साइन थीटा, एंड इट्स इक्वल टू रूट टू कॉस थीटा अपॉन साइन थीटा। और ये तो हमने सेकंड लेक्चर में ही देख लिया था, शायद फर्स्ट लेक्चर में ही देख लिया था, हाँ फर्स्ट लेक्चर में ही देख लिया था कि कॉस थीटा अपॉन साइन थीटा को हम ले सकते हैं कॉस थीटा, और ये बन जाएगा 1। सो द नेक्स्ट स्टेप इज गोना बी 1 प्लस कॉस थीटा अपॉन साइन थीटा इज cot theta is equal to root 2 times cot theta. Now easily you can calculate cot theta from here. Okay. See, अगर cot theta की वैल्यू निकालनी है तो cot theta को एक तरफ रखना पड़ेगा, तो मैं इस root 2 cot theta को उधर ले जाता हूँ, या फिर इस cot theta को इधर ले आता हूँ, ठीक है। तो क्या बनेगा? अब बनेगा root 2 cot theta minus, ये cot theta भी इधर आ गया मान लो, तो ये आ गया minus का cot theta, और ये किसके इक्वल है? ये इक्वल है 1 के, तो ये हो गया 1, ओके। cot theta की वैल्यू निकालनी है तो cot theta को एलसीएम लेना पड़ेगा, सॉरी कॉमन लेना पड़ेगा, ओके इट्स 1। सो cot theta इज 1 अपॉन रूट 2 माइनस 1, सो द वैल्यू ऑफ cot theta इज 1 अपॉन रूट 2 माइनस 1। क्या इसको यहीं छोड़ दिया जाए? नहीं, रैशनलाइज करना पड़ेगा, क्योंकि डिनोमिनेटर में जो रैशनल नंबर मतलब रैशनलाइज बनता है, ठीक है। चलो कर देते हैं इसको रैशनलाइज, सो cot theta इज गोना बी this one, root 2 plus 1, root 2 plus 1, in numerator and denominator, I just multiplied with the rationalizing factor, okay. So, the value of cot theta is gonna be root 2 plus 1 in the numerator, and it's a minus b, a plus b. What is the value of a minus b, a plus b? It's a square minus b square. So, I can write root 2 square minus 1 square, okay. So, the final answer is cot theta is root 2 plus 1 and 2 minus 1 is 1. So yes, my answer is root 2 plus 1.
This is the value of cot theta. Clear? Now let me give you two questions for homework. Okay, then just we start trigonometric identities. Pause the video and note down. See. Question for your homework. Evaluate. आपको इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है? जो एक्सप्रेशन है वो है cosec cosec 65 माइनस थीटा cosec 65 माइनस थीटा ओके एंड ये मल्टीप्लाई हो रहा है sec से sec सॉरी माइनस हो रहा है sec 25 माइनस थीटा ओके cosec 65 थीटा माइनस sec 25 माइनस थीटा एंड आगे है माइनस tan 55 माइनस थीटा एंड प्लस cot 35 प्लस थीटा. आपको इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करना है. अच्छा दिमाग खुद को लगाना है कि कैसे इसको हम सॉल्व कर सकते हैं. ये है क्वेश्चन, ठीक है? cosec 65 माइनस थीटा माइनस sec 25 माइनस थीटा माइनस cot 35 प्लस थीटा एंड प्लस सॉरी माइनस tan 55 माइनस थीटा एंड प्लस cot 35 प्लस थीटा. ओके सो यू हैव टू सॉल्व दिस. दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन एंड वन मोर क्वेश्चन इज देयर फॉर योर होमवर्क. ओके द नेक्स्ट क्वेश्चन इज सिंपल वन. इफ cosec 4a is equal to sec it's equal to sec a minus 20 it's equal to sec a minus 20 okay where 4a is acute angle. 4a is acute angle. You have to calculate value of a. आपको a की वैल्यू निकालनी है. ये दो क्वेश्चन हुए होमवर्क के. ओके आप ये क्वेश्चंस करें और फिर हम स्टार्ट करते हैं ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटीज. क्लियर? सी द न्यू टॉपिक एंड द लास्ट थ्योरेटिकल टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर इज ओके ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटीज. ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटीज की बात तो करेंगे बाद में, पहले ये जानेंगे कि ये आइडेंटिटीज क्या होती है. व्हाट डू यू मीन बाय आइडेंटिटी? ओके देखो भाई दो चीजें होती है, एक तो होती है इक्वेशंस और एक होती है आइडेंटिटी. ठीक है इक्वेशंस और आइडेंटिटीज में क्या फर्क है? याद करो 9th क्लास में आपने पढ़ा था a प्लस बी का होल स्क्वायर. ये होता है ए स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर. इसको आपने कहा था एल्जेब्रिक आइडेंटिटी. ऐसे आपने ए क्यूब प्लस बी क्यूब ए प्लस बी का होल क्यूब ए माइनस बी का होल क्यूब काफी सारी आइडेंटिटीज पढ़ी थी. अच्छा ये जो आइडेंटिटीज है ये ए और बी की किसी भी वैल्यू के लिए ट्रू है. ठीक है तो आइडेंटिटी वो होती है जो वेरिएबल की किसी भी वैल्यू के लिए ट्रू होती है. क्लियर? बट इक्वेशन जो होती है वो ट्रू होती है केवल और केवल उसके सॉल्यूशन के लिए. ठीक है जैसे कि एग्जाम्पल से समझाते हैं. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा हुआ है 2x प्लस 3y इज इक्वल टू 5 सपोज. सो ये एक इक्वेशन है या एक आइडेंटिटी है? ये एक इक्वेशन है. ठीक है ये इक्वेशन सेटिस्फाई कब होगी? जबकि x की वैल्यू 1 है और y की वैल्यू 1 है. आप देखो तो अगर मैं 2 इंटू 1 प्लस 3 इंटू 1 लूंगा तो ये 5 बनेगा और 5 5 के इक्वल है. तो हम कह सकते हैं कि x इज इक्वल टू 1 y इज इक्वल टू 1 के लिए ये जो है ये इक्वेशन सेटिस्फाई होगी. क्लियर? बट क्या एक्स वाई की हर एक वैल्यू के लिए सेटिस्फाई होगी? नहीं. ठीक है हाँ हम ये कह सकते हैं कि देयर विल बी इनफाइनाइट वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई फॉर विच दिस इक्वेशन गेट सेटिस्फाइड बट नॉट फॉर ऑल वैल्यूज. ओके जैसे मैं यहां पर एक्स की जगह 2 लू और वाई की जगह 4 लू तो 2 2 4 ओके 4 3 12 12 + 4 = 16 बट इट इज नॉट इक्वल टू 5 सो इट्स नॉट अ सॉल्यूशन. ओके तो इक्वेशंस केवल
वेरिएबल्स की कुछ पर्टिकुलर वैल्यू के लिए ट्रू होती है, ओके सेटिस्फाई करती है, बट आइडेंटिटी वेरिएबल की हर एक वैल्यू के लिए ट्रू होती है। जैसे कि अगर मैं यहां लिखता कि एक्स प्लस वाई का होल क्यूब ये इक्वल है एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस थ्री एक्स वाई टाइम्स एक्स प्लस वाई। अब क्या लगता है आपको इसको देखिए, एक्स और वाई की कुछ भी वैल्यू ट्रू करो, कुछ भी पुट करो आप यहां पर, ये हमेशा सेटिस्फाई होंगे दोनों रिजल्ट, लेफ्ट हैंड साइड हमेशा राइट हैंड साइड इक्वल होगी। तो यहां हम कहेंगे ये एक आइडेंटिटीज है, हम कुछ आइडेंटिटीज पढ़ने वाले हैं, मतलब वो हर एंगल की हर एक वैल्यू के लिए ट्रू होगी और उसे कहेंगे हम ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटीज। तीन आइडेंटिटीज है और इन तीन आइडेंटिटीज पे ही बेस्ड हमारी नेक्स्ट कंप्लीट एक्सरसाइज होने वाली है। ओके चलिए तो बात कर लेते हैं हम ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटीज की। वी विल डिराइव द आइडेंटिटीज ओके एंड सी अगेन आई हैव टेकन अ राइट ट्राइंगल इन विच सपोज दिस टाइम आई हैव टेकन दिस एंगल बी एस 90 डिग्री एंड सपोज दिस एंगल इज थीटा। ओके नाउ सी फॉर दिस ट्राइंगल इफ आई से यू टू कैलकुलेट साइन थीटा, सो अब मुझे लगता है हर एक स्टूडेंट को ये बहुत अच्छे से पता है कि साइन थीटा जो है वो ए बी अपॉन ए सी है यहाँ पर, इससे रिलेटेड मुझे कुछ भी बताने की जरूरत नहीं। ठीक है, अगर मैं बात करूं कॉस थीटा की, तो इस पर्टिकुलर ट्राइंगल के लिए जो कॉस थीटा है उसकी वैल्यू है बी सी अपॉन ए सी, ओके बेस अपॉन हाइपोटेनस। नाउ सी अगर मैं पाइथागोरस थ्योरम यूज करूं ट्राइंगल में, बाय पाइथागोरस थ्योरम इन ट्राइंगल ए बी सी, सो व्हाट विल बी द रिजल्ट, द रिजल्ट विल बी ए सी स्क्वायर इज ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर, सो यस आई कैन राइट ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए सी स्क्वायर, ओके इज इक्वल टू ए सी स्क्वायर। सी दिस इज द पाइथागोरस थ्योरम। नाउ इफ आई डिवाइड बाय दिस ए सी स्क्वायर इन बोथ द साइड्स, क्या यू समझ लो इस ए सी स्क्वायर को मैं डिनोमिनेटर में ले गया तो वहां पर बन बच गया। ठीक है, तो डिवाइडिंग बाय ए सी स्क्वायर इन द बोथ द साइड्स, यही मतलब है दोनों का, डिवाइडिंग बाय ए सी स्क्वायर इन बोथ साइड्स, व्हाट वी गेट सी इट्स गोना बी ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर एंड इन द डिनोमिनेटर इट इज ए सी स्क्वायर एंड इट्स ए सी स्क्वायर अपॉन ए सी स्क्वायर। क्लियर, सो सी इफ आई सेपरेट दिस ए सी स्क्वायर इट्स ए बी स्क्वायर अपॉन ए सी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर अपॉन ए सी स्क्वायर एंड इट्स इक्वल टू वन। चलिए ये ए बी स्क्वायर अपॉन ए सी स्क्वायर है, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं ए बी अपॉन ए सी का होल स्क्वायर, बोलो कोई प्रॉब्लम। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं बी सी अपॉन ए सी का होल स्क्वायर, ओके एंड इट्स इक्वल टू वन। नाउ जरा इधर ध्यान दे, अरे ए बी अपॉन ए सी तो साइन थीटा के इक्वल था और बी सी अपॉन ए सी इक्वल था कॉस थीटा के, तो अगर मैं इन दो इक्वेशंस को यहां यूज करूं तो मुझे कुछ काम की चीज मिल गई। ठीक है, और जो काम की चीज है वो है मेरी ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटी नंबर वन। देखिए ए बी अपॉन ए सी को मैं लिख सकता हूं साइन थीटा होल स्क्वायर, बी सी अपॉन ए सी को लिख सकता हूं मैं कॉस थीटा होल स्क्वायर एंड ये इक्वल है वन के, मतलब जो साइन स्क्वायर थीटा है, मैंने ये बताया था आपको साइन थीटा का होल स्क्वायर और साइन स्क्वायर थीटा एक ही बात है, प्लस कॉस स्क्वायर थीटा है ये हमेशा और हमेशा होगा इक्वल टू वन एंड दिस इज योर आइडेंटिटी नंबर वन। आइडेंटिटी नंबर वन दिस इज योर ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटी नंबर वन। नाउ दिस इज ट्रू फॉर एनी वैल्यू ऑफ थीटा, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इज ऑलवेज वन। ओके नाउ यू कैन टेक एनी वैल्यू ऑफ थीटा, साइन स्क्वायर 20 प्लस कॉस स्क्वायर 20 वन, साइन स्क्वायर 50 प्लस कॉस स्क्वायर 50 वन, साइन स्क्वायर 70 प्लस कॉस स्क्वायर 70 वन। क्लियर, तो स्टूडेंट्स अभी हमने साइन थीटा और कॉस थीटा को रिलेट किया था कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के रिलेशन से और अब रिलेट कर दिया हमने आइडेंटिटी से, तो आइडेंटिटी वो चीज है जो कि सारे ट्रिगोनोमेट्रिक रिलेशंस को ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोस को आपस में रिलेट करती है। ठीक है, जैसे अब यहां पर आप
यहां से हम और क्या रिजल्ट लिख सकते हैं, हम यहां से लिख सकते हैं कि जब भी हम साइन थीटा को कॉस थीटा के टर्म्स में लिखना चाहें, देखो ये तो मेन रिजल्ट है आइडेंटिटी का, इसके सब रिजल्ट्स क्या है, इसके सब रिजल्ट्स हैं कि यहां से मैं साइन थीटा को क्या लिख सकता हूं, देखो ये कॉस स्क्वायर थीटा वहां जाएगा तो क्या बनेगा, वन माइनस कॉस स्क्वायर थीटा, तो ये बनेगा वन माइनस कॉस स्क्वायर थीटा, ये साइन स्क्वायर थीटा था, ठीक है। अब अगर मैं यहां से साइन थीटा की वैल्यू निकालना चाहता हूं तो ये स्क्वायर इधर जाके स्क्वायर रूट बन जाएगा, तो ये मुझे साइन थीटा मिल गया इन टर्म्स ऑफ कॉस थीटा। सिमिलरली अगर मैं कॉस थीटा को इन टर्म्स ऑफ साइन थीटा निकालना चाहूं तो ये लो कॉस थीटा बन गया अंडर द रूट ऑफ वन माइनस साइन स्क्वायर थीटा। तो आइडेंटिटी वन से मैंने साइन थीटा को कॉस थीटा के टर्म्स में लिख लिया, कॉस थीटा को साइन थीटा के टर्म्स में लिख लिया, ठीक है। अब ये आगे हम बहुत यूज करने वाले हैं हमारे क्वेश्चंस में, जहां पर हम आपको लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल दिखाना पड़ेगा, मतलब कुछ रिजल्ट प्रूव करने पड़ेंगे, और जब भी मुझे ऐसा फील होगा कि मुझे साइन थीटा को कॉस थीटा में चेंज करने की जरूरत है तो मैं डायरेक्टली वहां लिख दूंगा रूट वन माइनस कॉस स्क्वायर थीटा, ओके, और मैं सिंपल लिखूंगा वी नो, ठीक है। तो यू नो हाउ हाउ वी हैव यूज दिस, ओके, कैसे हमने इस चीज को डिराइव करा और हम इसको अब यूज करेंगे, ठीक है। चलिए ये थी आइडेंटिटी नंबर वन, आप आइडेंटिटी नंबर वन लिख लीजिए, याद कर लीजिए साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इज ऑलवेज वन, और ये दो सब रिजल्ट लिख लीजिए जो कि इस आइडेंटिटीज पे बेस्ड है, ओके। चलिए खत्म करते हैं इसको, आइडेंटिटी नंबर टू पे आते हैं। अच्छा ये क्या थी, ये पाइथागोरस थ्योरम थी ना, अभी मैंने किससे डिवाइड करा था, मैंने डिवाइड करा था ए सी स्क्वायर से, ठीक है। अब मैं ए सी स्क्वायर से भी डिवाइड करके अगर इसको ए बी स्क्वायर से डिवाइड कर दूं, ठीक है, तो भी मुझे रिजल्ट मिल जाएगा, बट उससे तो मिल ही जाएगा। मैं ऐसा भी कर सकता हूं कि मैं डायरेक्टली इस आइडेंटिटी से ड्राइव कर सकता हूं, ठीक है, तो मैं इस आइडेंटिटी से ही ड्राइव कर देता हूं, क्योंकि ये हमने ड्राइव कर ली तो इससे हम और भी ड्राइव कर सकते हैं। आइडेंटिटी नंबर टू और थ्री देखें, सी अभी अभी हमने पढ़ा साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू वन, ये हमने आइडेंटिटी वन पढ़ी, आइडेंटिटी वन, ओके। नाउ एक काम करते हैं, दोनों ही साइड हम इस इक्वेशन के डिवाइड कर देते हैं किससे, कॉस स्क्वायर थीटा से, कॉस स्क्वायर थीटा से हम दोनों साइड डिवाइड कर देते हैं और देखते हैं क्या मिलता है हमें, ठीक है। सो डिवाइडिंग बाय कॉस स्क्वायर थीटा इन बोथ साइड्स, मैंने दोनों ही साइड्स डिवाइड कर दिया कॉस स्क्वायर थीटा से, तो ये बन गया हमारा साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा अपॉन में कॉस स्क्वायर थीटा, ओके, और ये बन गया वन अपॉन कॉस स्क्वायर थीटा। चलिए अगर इसको आगे सॉल्व करें तो इसको लिख सकते हैं अपन साइन स्क्वायर थीटा अपॉन कॉस स्क्वायर थीटा, सेपरेट कर दिया, ओके, ये बन गया कॉस स्क्वायर थीटा अपॉन कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है, और ये बन गया वन अपॉन कॉस स्क्वायर थीटा। चलिए आपको रेसिप्रोकल रिलेशन तो याद है, साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा क्या होता था, साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा होता था टेन थीटा, ठीक है, तो साइन स्क्वायर थीटा अपॉन कॉस स्क्वायर थीटा क्या होना चाहिए, ये होना चाहिए टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है, तो ये बनेगा मुझे मेरा टेन स्क्वायर थीटा, साइन स्क्वायर थीटा अपॉन कॉस स्क्वायर थीटा बनेगा टेन स्क्वायर थीटा, कॉस स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा प्लस अपॉन कॉस स्क्वायर थीटा वन एंड वन अपॉन कॉस स्क्वायर थीटा इज सेक स्क्वायर थीटा, क्योंकि हमने पढ़ा था जो वन अपॉन कॉस थीटा होता है वो sec थीटा के इक्वल होता है, तो वन अपॉन कॉस थीटा का स्क्वायर sec स्क्वायर थीटा के इक्वल होगा, ओके, रेसिप्रोकल रिलेशन। सो ये रिलेशन हमारे को मिल गया आइडेंटिटी नंबर टू, ये आइडेंटिटी नंबर टू जो है ये भी हम बहुत यूज करने वाले हैं और ये रिलेट करती है किसको, tan थीटा और sec थीटा को, तो अब मैं लिखूंगा आइडेंटिटी नंबर टू, द आइडेंटिटी नंबर टू इज वन प्लस tan स्क्वायर थीटा इज ऑलवेज इक्वल टू sec स्क्वायर थीटा, ठीक है, याद रखना ये रिजल्ट बहुत यूज करने वाला हूं मैं आगे, कभी भी मुझे टेन थीटा और sec थीटा को आपस में कोरिलेट करना हुआ मैं ये यूज करूंगा, ठीक है, ये है मेरी आइडेंटिटी नंबर टू, क्लियर। चलिए रिजल्ट बेस्ड ऑन दिस आइडेंटिटी, इससे हम क्या रिजल्ट डिराइव कर सकते हैं, हम यहां से डिराइव कर सकते हैं टेन थीटा इन टर्म्स ऑफ sec थीटा एंड sec थीटा इन टर्म्स ऑफ टेन थीटा। चलिए देखते हैं, यहां से अगर मैं वैल्यू निकालना चाहूं टेन थीटा की, तो टेन थीटा की वैल्यू किसके इक्वल होने वाली है, ये इक्वल होने वाली है डायरेक्टली मैं लिख रहा हूं अंडर द रूट ऑफ sec स्क्वायर थीटा माइनस वन, ओके। अच्छा अगर मैं यहां से sec स्क्वायर माइनस tan स्क्वायर की वैल्यू निकालूं, देखो ये tan स्क्वायर तो इधर आ जाएगा, तो sec स्क्वायर माइनस tan स्क्वायर बनेगा, तो
तो मैं इसको हमेशा 1 लिखूंगा। ये है सब रिजल्ट्स जो कि मैं कभी भी अपने अकॉर्डिंग यूज करूंगा इसको। sec स्क्वायर थीटा माइनस tan स्क्वायर थीटा क्या होगा, हमेशा 1 होगा। क्लियर? तो tan थीटा इन टर्म्स ऑफ sec थीटा, sec स्क्वायर थीटा माइनस tan स्क्वायर थीटा 1, एंड द फाइनल रिजल्ट इज, अगर मैं sec थीटा को लिखना चाहूं इन टर्म्स ऑफ tan थीटा तो बस आपको कुछ नहीं करना है, स्क्वायर रूट पुट करना है। क्लियर? तो ये तीन हो गए सब रिजल्ट्स ऑन दी आइडेंटिटी नंबर। क्लियर? चलिए बात करते हैं फाइनल आइडेंटिटी नंबर 3 की। तो अभी हमने दो आइडेंटिटीज पढ़ ली, एक तो साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर और एक 1 प्लस टेन स्क्वायर। ठीक है, इसको रख कर देते हैं और अब बात करते हैं हम आइडेंटिटी नंबर 3 की। आइडेंटिटी नंबर 3 को भी हम डिराइव कर सकते हैं डायरेक्टली यूजिंग आइडेंटिटी नंबर 1। ठीक है, सी देखिए इधर, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा किसके इक्वल था, 1 के। ठीक है, अगेन बाय आइडेंटिटी वन। नाउ अभी मैंने कॉस स्क्वायर थीटा से डिवाइड करा था। ठीक है, अगर मैं कॉस स्क्वायर थीटा से डिवाइड ना करके इसको डिवाइड करूं किससे, बाय साइन स्क्वायर थीटा, तो देखिए क्या मिलता है। ठीक है, तो डिवाइडिंग बाय साइन स्क्वायर थीटा इन बोथ साइड्स। देखिए अब मैं डायरेक्टली इसको सेपरेट करके लिखूंगा, साइन स्क्वायर थीटा अपॉन साइन स्क्वायर थीटा। ठीक है, ये बन गया मेरा कॉस स्क्वायर थीटा अपॉन साइन स्क्वायर थीटा। क्लियर? एंड ये बन गया 1 अपॉन साइन स्क्वायर थीटा, दोनों ही साइड हमने साइन स्क्वायर थीटा से डिवाइड कर दिया। तो साइन स्क्वायर थीटा अपॉन साइन स्क्वायर थीटा 1, कॉस स्क्वायर थीटा अपॉन साइन स्क्वायर थीटा इज कॉट स्क्वायर थीटा, एंड 1 अपॉन साइन स्क्वायर थीटा आई नो ऑलरेडी इट इज कॉस स्क्वायर थीटा। So this is my final identity. Okay, let me write with the green marker. 1 plus cot square theta is always equal to cosec square theta. So by identity number 3, we have related cot theta with cosec theta. This is your identity number 3. Clear? Now, sub results based on these identities. Cot theta could be written as under the root of cosec square theta minus 1. Okay, and यहां से एक रिजल्ट ये भी बनता है कि cosec square theta minus cot square theta, अगर मैं इसको right hand side में put करूं तो ये हमेशा 1 के इक्वल होगा। ठीक है, अगर कोई पूछे cot square theta minus cosec square theta किसके इक्वल होगा, तो minus 1 के इक्वल होगा। ठीक है, आप देख सकते हैं यहां पर अगर दोनों साइड माइनस कॉमन ले लू तो मिल जाएगा मुझे। ठीक है, एंड फाइनल रिजल्ट मैं लिख देता हूँ cosec थीटा को, अगर कभी मुझे जरूरत पड़ी cot थीटा के टर्म्स में लिखने की तो यहां से मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ कि अंडर द रूट ऑफ 1 प्लस cot स्क्वायर थीटा। सो ये हो गए सब रिजल्ट्स यूजिंग दिस आइडेंटिटी। आप तो मेरे लिए तीन आइडेंटिटीज याद करें जो कि मैंने ग्रीन मार्कर से लिखी है। ठीक है, ये तो तीन आइडेंटिटीज है और इनके सब रिजल्ट तो आप खुद ही बना सकते हो। देखो इसको इधर ले गए तो ये रिजल्ट बन गया। ठीक है, इसको इधर ले जाके अगर मैंने स्क्वायर रूट लगा दिया राइट हैंड साइड में तो ये बन गया। ठीक है, इस स्क्वायर को इधर राइट स्क्वायर रूट बना दिया तो ये बन गया। तो ये तीन तो सब रिजल्ट है, बट काम के ये तीन रिजल्ट है, पहले आप ये जो इसमें ग्रीन मार्कर से लिखे हुए इसको याद करें। ठीक है, तो अब इनका यूज क्या करेंगे हम, इनका यूज करेंगे हम क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन जिसमें हमारे को लेफ्ट हैंड साइड में एक एक्सप्रेशन होगा और राइट हैंड साइड में एक एक्सप्रेशन होगा। ठीक है, आपको इन दोनों एक्सप्रेशन को इक्वल दिखाना पड़ेगा, मतलब आपको प्रूफ करना पड़ेगा कि लेफ्ट हैंड साइड में लिखी हुई चीज राइट हैंड साइड के इक्वल है। ठीक है, तो हम लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे। ठीक है, और हम यूज करेंगे इन तीनों आइडेंटिटीज का। ठीक है, साथ में हम सॉल्व यूज करेंगे हमारे रेसिप्रोकल रिलेशंस का। ठीक है, और अल्टीमेटली हम कैसे भी करके राइट हैंड साइड के उसको लाके इक्वल दिखाएंगे। ठीक है, और इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में बहुत आते हैं और बहुत अच्छे क्वेश्चन बनते हैं, बट उनके लिए सबसे पहली और सबसे जरूरी चीज जो है वो है ये तीन आइडेंटिटीज याद होना, इनके सब रिजल्ट दिमाग में सेट करना। तो अब जब हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे तो हम क्वेश्चन पे बात करेंगे। ठीक है, तब तक के लिए आपको ये तीन आइडेंटिटीज, मैं चाहता हूं कि नेक्स्ट क्लास जब भी मेरी हो तो उस टाइम तक आपकी जो ये तीनों आइडेंटिटीज है ये आपके दिमाग में सेट हो। ठीक है, आपको सोचना नहीं पड़े कि cosec स्क्वायर थीटा माइनस cot स्क्वायर थीटा कितना होता है, 1 होता है। ठीक है, tan स्क्वायर थीटा माइनस sec स्क्वायर थीटा कितना होता है, माइनस 1 होता है। sin स्क्वायर थीटा प्लस cos स्क्वायर थीटा कितना होता है, 1 होता है। ठीक है, cos थीटा को sin थीटा के टर्म्स में कैसे लिखते हैं, रूट 1 माइनस sin स्क्वायर थीटा लिखते हैं। तो आपका जो होमवर्क है मेनली वो तो इन तीन आइडेंटिटीज को
प्रैक्टिस करना है, इनको डिराइव करें, इनको बार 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 करें, फिर हम क्या है कि इनका यूज करेंगे क्वेश्चंस में। ओके तो फिनिश करते हैं लेक्चर को, ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।